सो गाइस, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे कि जो मेरी लेटेस्ट वीडियो आए अगली, वो आप सबसे पहले देख सके। अगली वीडियो में आपसे जल्दी मुलाकात होगी। तब तक के लिए सी यू, बाय बाय, सेफ राइड्स, सेव लीव्स।